हेलो किड्स, हाउ आर यू? कैसे हम सब लोग? ये देखिए मेरे पास क्या है, ये मेरे पास हॉर्स है और ये सोया हुआ है। ये देखिए, ये इसकी ये बाल हेयर देखिए, इसकी येलो कलर के हेयर है। इसको हम लोगों ने उठा लिया और अभी हम लोग इसको कहीं लेकर जाने वाले हैं, क्योंकि हमने सुना है जो आहा टमाटर है वो बीमार हो गया है, इसीलिए हम उसको डॉक्टर के पास लेके जा रहे हैं और ये उसकी हेल्प करने के लिए जा रहा है। ये आप सबको हेलो बोल रहा है, हेलो। वो देखिए, वो आहा टमाटर कितना ज्यादा बीमार है और खामोश होकर बैठा हुआ है। ये उसके पास आ गया है और अभी इससे हम लोग बात करते हैं, पूछते हैं ये कैसा है, इसको थोड़ा आराम हुआ है या नहीं। आहा टमाटर, ये बहुत ज्यादा बीमार हुआ है आहा टमाटर। अभी हम इससे बात करते हैं और ये देखिए, आहा टमाटर के पास उठा के आहा टमाटर को हम लोग लेके जा रहे हैं डॉक्टर के पास। आहा टमाटर बोल रहा है मुझे बहुत ज्यादा सर में दर्द है और मैं बीमार हूँ। ये आहा टमाटर जा रहा है, आहा टमाटर, इसको हम लोग लेके जा रहे हैं। वो देखिए, ये सामने हमारे पास ये डॉक्टर बैठे हैं, डॉक्टर के पास हम लोग इनको लेकर जा रहे हैं। और ओ नो, आहा टमाटर गिर चुका है। ये हम लोग हॉर्स को, आहा टमाटर को उठाते हैं। आहा टमाटर को हम लोगों ने सीधा करके बिठा दिया है और अभी ये इसका जो फ्रेंड है हॉर्स, ये भी यहाँ पे साइड पर बैठेगा और अपने दोस्त को देखेगा कि ये इसको डॉक्टर कैसे इंजेक्शन लगाएगा। ये देखिए, ये तीनों बैठ गए हैं, ये आपस में कुछ बातें कर रहे हैं। डॉक्टर आहा टमाटर उनको बता रहे हैं कि मैं बहुत ज़्यादा बीमार हो चुका हूँ, आहा टमाटर। और ये देखिए, और ये डॉक्टर अंकल इसको बोल रहे हैं कि आपको क्या हुआ है, आप मुझे बताएं, मैं आपको वो टैबलेट देता हूँ तो आप ठीक हो जाएंगे। ये टमाटर, आहा टमाटर बोल रहे हैं मुझे बहुत ज़्यादा सर में दर्द है और ये बोलते हैं वेट करें, मैं आपको अभी इंजेक्शन देता हूँ और आप ठीक हो जाएंगे। और ये हॉर्स भी इनसे बातें कर रहा है कि मेरा दोस्त जो है वो बहुत ज़्यादा बीमार हो चुका है, आप प्लीज़ इसको जल्दी से ठीक कर दें। फिर ये अंकल भी कह रहे हैं, डॉक्टर अंकल, कि मैं इनको एकदम से ठीक कर दूंगा। और अभी हम आहा टमाटर को इंजेक्शन लगाएंगे और आप भी देखना कि आहा टमाटर रोना स्टार्ट होगा, यानी जो ब्रेव होता है वो तो नहीं रोता। ये हम लोगों ने ये ये हमने आहा टमाटर को इंजेक्शन लगा दिया है। ओह नो, आहा टमाटर, अभी हम लोगों ने इनको दूसरा इंजेक्शन भी लगा दिया है। ये देखिए, ओ ओ ओ, ये देखिए, ये लगा दिया है हमने इसको इंजेक्शन और आहा टमाटर को बहुत ज्यादा उछलने लगा है, इसको बहुत ज्यादा पेन हुआ है, लेकिन नहीं, ये ब्रेव है इसलिए ये खामोश होकर बैठ गया है। कोई बात नहीं, मैं ठीक हो जाऊंगा। तो ये आपको ये इंजेक्शन लगा है, आप इससे ठीक हो जाएंगे, आपको रोने की ज़रूरत नहीं है। और आहा टमाटर ने बोला है कि ठीक है, अब ये हॉर्स आया है और हॉर्स वापस इसको घर लेके जाएगा, क्योंकि ये खुद पैदल नहीं चल सकता, इसीलिए ये देखिए बैठ चुका है। अभी हम लोग इनको घर लेकर जा रहे हैं। ये देखिए, ये हम लोग इनको घर लेकर जा रहे हैं। ये इसका बहुत अच्छा फ्रेंड है जो इसकी हेल्प कर रहा है। यहाँ पे हम लोगों ने आहा टमाटर को रख दिया है, आहा टमाटर को आराम करने की ज़रूरत है। हॉर्स बोल रहा है मैं अपने घर जा रहा हूँ, बाद में आपसे मिलने के लिए आऊँगा। और ये आहा टमाटर के ऊपर हमने कंबल दे दिया है और आहा टमाटर अभी सो रहा है, आहा टमाटर। और ये अपने घर जा रहा है कि मैं आपसे मिलने बाद आऊँगा। अब नेक्स्ट एपिसोड में मिलेंगे, बाय बाय बाय।